और एंजॉय कीजिए। ओके गाइस, चीयर्स गाइस। गाइस यहाँ से आगे का रास्ता जो है थोड़ा कठिन है, तो थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ तो बनता है। तो इतने अच्छे लोकेशन के लिए वो आप लोगों को आगे चलकर ही पता चलेगा कि कितना फैसिनेटिंग है ये। तो हेलो गाइस, आज हम पहुंच चुके हैं बींचकोट के पास एक वाटरफॉल पे, जिसे यहाँ का मिनी वाटरफॉल भी कहते हैं। ये बींचकोट का मिनी वाटरफॉल है। आइए आपको दिखाते हैं यहाँ के आगे का नज़ारा कि कैसा है। कम ऑन गाइस। लोकेशन के साथ मज़ा लीजिए हमारे खाने पीने की चीज़ों का। ओके गाइस, मिलते हैं। मिनी वाटरफॉल, इको पार्क के मिनी वाटरफॉल। तो आइए करीब से देखिए और यहाँ का मजा लीजिए। और गाइस हम आखिरकार पहुंच गए। देखिए ये छोटू सा क्यूट सा मिनी वाटरफॉल। गाइस देख सकते हैं यहाँ का ब्यूटीफुल वाटरफॉल। और हम यहाँ पर कुछ वक्त बिताने वाले हैं और खाने पीने का भी जुगाड़ यहीं पर होने वाला है हमारा। गाइस, तो हम ढूंढ रहे हैं अपना लोकेशन जहाँ पे हम खाना वाना बना सके अपना, और फिर उसके बाद एक्सप्लोर करते हैं यहाँ की जगह को। थोड़ी बहुत मेहनत है, पहले उसको कंप्लीट करते हैं, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं हम। गाइस, ये लोकेशन तो कुछ शानदार सी लग रही है, जहाँ पे हमारा काम बन सकता है। यहाँ पर है झरना, और मैं जो सोच रहा हूँ शायद जो हो सकता है। दोस्तों, जंगल में जब भी आए तो आग जलाने का अरेंजमेंट सबसे पहले करें, क्योंकि यहाँ मच्छर और यहाँ के जो इंसेक्ट्स होते हैं ये सभी उनसे दूर हो जाते हैं, तो उससे आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। तो सबसे पहले आप आग जलाएं। गाइस, देख रहे हैं आप लोग, आग जलकर रेडी है। हमारा मकसद बस धुआं करना है, जिससे कि यहाँ के सारे जितने भी इंसेक्ट्स हैं, मच्छर हैं, वो दूर हो जाए हमसे और हमें किसी प्रकार की कोई हानि ना पहुँचे। तो आप भी जब भी जंगल में जाएं तो सबसे पहले आग जलाएं।
इससे जंगली जानवरों से भी खतरा टल जाता है, क्योंकि वो आँख से दूर ही रहते हैं। गाइस, पहली फैसिनेटिंग चीज़ है वो हमारा ये हैमक, जो कि मैं घर से लेकर आया था। तो चलो देखते हैं इसका मज़ा, इस पर चढ़कर कितना मज़ा आता है। गाइस, नया है, वाव। गाइस, देख सकते हैं आप लोग, हैमक का मजा तो जंगल में ही है बॉस। पीछे वाटरफॉल, आगे सन, और मेरे आसपास पूरा फॉरेस्ट एनवायरनमेंट जो है पूरे जंगलों से भरा हुआ। और मज़ा लीजिए इस हैमक का, इस एनवायरनमेंट का। गाइस, कुछ देर तो यहीं रेस्ट करने का मन कर रहा है, उसके बाद आगे का काम करेंगे हम। तो मैं थोड़ा 10 मिनट का स्नैपशॉट ले लेता हूँ, तब तक आप लोग भी बने रहिए। मिलते हैं 10 मिनट बाद। ओके गाइस। गाइस, हमारे लंच की चीज़ें यहाँ पर हाजिर हैं। सबसे पहले हम बनाने वाले हैं नूडल्स, क्योंकि जो भूख जो है बहुत ज़ोरों की लगी हुई है। तो सबसे पहले नूडल बनाएंगे, उसके बाद देखते हैं आगे क्या बना सकते हैं। अच्छा ही बनेगा। तो गाइस, हमने जो है चावल निकाल लिया है। तो गाइस, सबसे पहले हम मैगी नूडल बनाने वाले हैं। तो गाइस, हम पन्नियाँ जो है इधर उधर नहीं फेंक रहे हैं, पॉलीथीन को ये हम अपने साथ लेकर जाएंगे, क्योंकि इन्वायरमेंट हमारी फ्रेंड है और हम उसके, हमको ना उनका ख्याल रखना ज़रूरी है, तभी वो हमारा ख्याल रखेंगे। तो आप भी जब भी जंगल में जाएं, पन्नियाँ अपने साथ लेकर जाएं, पॉल्यूशन ना करें। अब हम इंतज़ार नहीं कर सकते और इंतज़ार नहीं होता हमसे, बस अब हम खाने वाले हैं। रेडी है हमारी गर्मा गर्म मैगी नूडल्स। वाह, मैगी का टेस्ट तो मैगी ही होता है, बट यहाँ जंगल में खाने का मज़ा अलग है। इस मज़े को एंजॉय करना है तो हमारे साथ आइए कभी और एंजॉय कीजिए। ठीक है, चीयर्स गाइस। तो इस वीडियो में तो इतना ही, और आगे बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और हाँ फ्रेंड्स, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। डाल सकते हैं बिरयानी, वेज बिरयानी। बहुत अच्छा है, टेस्ट इसका ज़बरदस्त है।